अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्यूवर। आप लोग एक में एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की जो वीडियो है हमारे न्यू एक्सवेटर की आज सेकंड लास्ट वीडियो जो है वो आप लोगों तक मुलाहिजा कर रहा हूँ। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी यूट्यूब चैनल गुल असल व्लॉग को लाइक और सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज गुल असल व्लॉग्स के साथ लाइक फॉलो और शेयर करें। वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आप लोग इस वीडियो से लुत्फ़अंदोज़ हो जाएं। ये जो ज़िम्मेदार भाई है इसने ये सब्ज़ी जो है वो उगाई है, ये जिसमें प्याज और ये मिर्ची के दरख्त है। सब्ज़ मिर्ची जो है उसकी ये छोटी छोटी फसलें हैं। ये ज़िम्मेदार भाई ये सामने आपको दिखाई दे रहा है, यही है। ये देखो ये वसल जिसको प्याज कहते हैं, ये उसका दरख्त है और ये प्याज पड़ा भी है। और ये जो है भिंडी तोरी जो है वो वही है। ये भिंडी की जो है जिसका भिंडी तोरी कहते हैं, ये उसकी बूट जो है सब्ज़ी की जो दरख्त है, फसल जो है को मैं मिर्ची दिखा। ये है मिर्ची, ये देखो ये मिर्ची है और ये वसल है, प्याज जिसको हम कहते हैं लोगी वसल। ये बहुत से मिर्ची इस पर लगे हुए हैं, ये देखो। ये जब हम अपने खाने पीने के लिए जो है इस्तेमाल करते हैं और जो अचार में भी ये इस्तेमाल होता है। ये वसल है जिसको प्याज कहते हैं और ये प्याज के दरख्त, ये मिर्ची के, फिर ये बहुत से मिर्ची के दरख्त है। ये है मिर्ची बहुत ज़्यादा हो चुकी है, ये देखो। यहाँ से हम कुछ काट लेते हैं अपने ये देखो ये गिरने वाले हैं सब, ये मिर्ची वानंदा। ये एक्सवेटर का जो सॉन्ग लगा हुआ है ये बहुत दिलचस्प नहीं, गुलाम तो नहीं। ये PTI जो इमरान खान की जो वीडियो है और वहाँ पर ये ट्राली खाली हो रही है, स्लोप बनाया जा रहा है जिसको हम पंजाबी में रिम कहते हैं, यानी जिस चढ़ने के लिए फन के लिए रिम बनाया जा रहा है। जुमेरात वाले दिन बहुत ज़्यादा बारिश आई थी और आज जुम्मा है। अभी तक ये देखो ये मिट्टी, अभी भी पानी जो है इस मिट्टी में खड़ा हुआ है। जो ज़मीन है अभी भी ये पानी नुमा ये दिखाई दे रही है। जब ये फसल है ये जो भिंडी का, इसमें छोटे छोटे ज़र्रात होते हैं जो इंसानी आँत के लिए बहुत ख़तरनाक होते हैं। लेकिन जब हमारे ज़िम्मेदार भाई है जब इससे भिंडी काश्त करते हैं, भिंडी उससे उतारते हैं अपने खाने पीने के लिए, तो अपने आँत पर जो है इनर इस्तेमाल करते हैं, नहीं तो फिर इंसानियत के लिए बहुत ख़तरनाक होते हैं। और ये प्याज जो है ये प्याज के पत्ते हैं और नीचे ये देखो मैं आपको दिखाऊँ, और ये देखो ये प्याज है और ये भी प्याज है, आप सब देख रहे हैं। और एक एक बूटे के नीचे प्याज होता है, क्योंकि अगर आजकल प्याज की जो कीमत है वो बाज़ार से तकरीबन 300 रुपये मिल रही है।
लेकिन यहाँ पर हमारे ज़िम्मेदार भाई खुद काश करते हैं, ना पैसों की ज़रूरत ना कुछ की। ये भी छोटी मिर्ची की जो, ये देखो ये छोटी छोटी मिर्ची हैं इसके, ये देखो पहले ये फूल होता है, उसके बाद ये मिर्ची जो है वो बनती है, फिर ये देखो, और ये देखो फिर इसके नीचे ये देखो बहुत सी मिर्ची हैं जो है वो लगी हुई है। फिर ये मिर्ची जो है इसका जितना इस्तेमाल किया जाता है, हमारे ज़िम्मेदार भाई इसे बेचते भी है अपने खुराक और खुर्दनेश के लिए, और अपने इससे पैसे भी बहुत बटाते हैं। इसकी कम से कम इसकी जो कीमत है 1 केजी की कीमत जो है वो तकरीबन ये 200 से 300 इसकी कीमत भी है मिर्ची का। इसको कहते हैं जब सैलाब आता है तो ये 2 बंद जो है ये कंट्रोल करते हैं। - 2014 का जब सैलाब आया था तो ये जो मिट्टी पड़ी हुई है यहाँ तक पानी आ चुका था, ये सब इलाका पानी पानी हुआ था। हाँ, वो ज़िम्मेदार भाई का अंकल है, वो कह रहा है कि वीडियो बनाकर किसी पुलिस या किसी थाने को दे रहे हैं, ये वीडियो जो बंद बना रहे हैं। मैंने कहा यस। तो वीवर ये जो हमारा काम है इसका जो वो आखिरी ट्राली अभी आ रही है, और इसके साथ भी फिर हम आप लोगों से इजाज़त भी चाहेंगे। जो है वो असर की जो अज़ाने है, टाइम हो चुका असर की नमाज के, फिर हम जाएंगे नमाज़ पढ़ने के लिए। क्योंकि नमाज जो है वो दीन का सुतून है। जो भी काम कर रहे हैं अगर नमाज का टाइम हो जाए तो फ़ौरन पहले नमाज अदा करना चाहिए, उसके बाद फिर अपना काम जारी और सारी रखना चाहिए। ये जो क्रेन वाला है, ये गाने चला रहा है, ये जो सॉन्ग चला रहा है, इसने मेरी वीडियो को कॉपीराइट इसने लगाना है। शायद लग जाए, अल्लाह करे कि ना लगे। बस चाचा, आज तेरी खैर कोई नहीं। और
कितना खर्चा है कितना खर्चा है? 28 लाख। इस पर टोटल खर्चा जो है वो सोलर समेत 28 लाख खर्चा। तो इधर आप लोगों को इसका जो गंदम को जब हम रिन्यू करेंगे आटे में तो दिखाएंगे कैसा वो नरम मुलायम है क्या वो गर्म है क्या, उसकी सब तस्वीर जब ये गंदम रेन जो है आटे की शक्ल में तब्दील हो जाए फिर आपको बताएंगे क्या कुछ है, कितना टैलेंट है इस मशीन में। फ्लोर लगाया। अच्छा ये सही है। माशाल्लाह बहुत अच्छा, बहुत आटा नरम हुआ है जबकि इसकी ईट भी बहुत ज़्यादा नहीं है दूसरी चक्कियों से। तो विवर जो इस चक्की का आटा जो है वो बहुत ही नरम और मुलायम है जो कि गर्म भी ख़ास तौर पर नहीं है, ज़्यादा ख़ास गर्म नहीं है, जबकि इसकी ईट अगर 100 में से हम नंबर दें तो 25% नंबर हम दे सकते हैं इसकी ईट के लिए। जबकि दूसरी जो चक्कियाँ होती हैं आटा पीसने वाली मशीनें होती हैं जो डीज़ल वगैरह से चलती है वो तो 100% वो गर्म होती है लेकिन वो ज़्यादा नरम भी नहीं होती, इसकी जो है आटा बहुत ज़्यादा नरम है और ज़्यादा गर्म भी नहीं होती है। तो ये थी इसकी खसूसियात। तो इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। इजाज़त चाहने से पहले मेरी यूट्यूब चैनल गुल हसन व्लॉग को लाइक और सब्सक्राइब करें और मेरे फेसबुक पेज गुल हसन व्लॉग के साथ लाइक फॉलो शेयर करें। अल्लाह सब का नासिर हो, खुदा हाफ़िज़।